हेलो स्टूडेंट्स, माय नेम इज प्रीति गिरीवाल एंड वेलकम टू अम्बिशन नर्सिंग क्लासेस। आज हम डिस्कस करेंगे वेंटिलेटर के बारे में। आप ये सुन के काफी बोर हो चुके होंगे बार बार माय नेम इज प्रीति गिरीवाल एंड वेलकम टू अम्बिशन नर्सिंग क्लासेस। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हमारा वेंटिलेटर। हम वेंटिलेटर को डिस्कस करेंगे। वेंटिलेटर क्या होता है? अगर हमें पर्सन्स को ब्रीदिंग के अंदर डिफिकल्टी हो रही है, ठीक है, पर्सन्स को ब्रीदिंग में डिफिकल्टी हो रही है, तो उस कंडीशन में पर्सन्स को हम क्या करते हैं? मैकेनिकल वेंटिलेशन प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, तो मैकेनिकल वेंटिलेशन होता है, उसी को हम वेंटिलेटर बोल देते हैं। तो इसके डेफिनेशंस में हम क्या लिखेंगे? इट इज डिफाइंड एज द प्रोवाइड मैकेनिकल वेंटिलेशन टू द पेशेंट्स। तो हम क्या लिखेंगे? प्रोवाइड मैकेनिकल वेंटिलेशन टू द पेशेंट। पेशेंट्स को क्या करेंगे? हम मैकेनिकल वेंटिलेशन प्रोवाइड करेंगे। उसको हम क्या बोलते हैं? वेंटिलेटर बोलते हैं। कई बार, बहुत बार ऐसा होता है, हमारा जो भी प्रैक्टिकल्स एग्जाम होते हैं हॉस्पिटल्स एरिया के अंदर होते हैं, उनमें पूछते हैं वेंटिलेटर होते कितने टाइप्स के होते हैं। पता ही नहीं होता कि वेंटिलेटर होते हैं वो कितने टाइप के होते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगी चिल्ड्रंस के अंदर कौन से वेंटिलेटर यूज करते हैं, अडल्ट पर्सन के अंदर हम कौन से वेंटिलेटर यूज करते हैं, ऐसा कौन सा वेंटिलेटर होता है जो हम चिल्ड्रंस को भी लगा सकते हैं और अडल्ट पर्सन को भी लगा सकते हैं। ठीक है, मोस्ट कॉमन जो हमारे टाइप्स होते हैं वो हमारे 3 टाइप्स के वेंटिलेटर होते हैं। सबसे पहला जो वेंटिलेटर होता है वो होता है हमारा टाइम साइक्लिक वेंटिलेटर। ठीक है, टाइम साइक्लिक। ठीक है, टाइम साइक्लिक जो वेंटिलेटर होता है ये क्या करते हैं? हम मोस्ट कॉमन यूज इन चिल्ड्रन। मोस्ट कॉमन यूज इन चिल्ड्रन के अंदर मोस्ट कॉमन हम ये वेंटिलेटर यूज करते हैं। सेकंड जो हमारा वेंटिलेटर होता है उसको हम बोलते हैं वॉल्यूम साइक्लिक वेंटिलेटर। वॉल्यूम साइक्लिक। ठीक है, वॉल्यूम साइक्लिक जो वेंटिलेटर होता है मोस्ट कॉमनली हम किसके अंदर यूज करते हैं? अडल्ट के अंदर। मोस्ट कॉमन यूज इन अडल्ट। जितना मैं बता रही हूँ सिर्फ उतना ही याद रखना, इतनी डिटेल में भी नॉलेज नहीं पूछते, सिर्फ यही पूछते हैं अडल्ट के अंदर हम कौन सा वेंटिलेटर यूज करेंगे, चिल्ड्रन के अंदर हम कौन सा वेंटिलेटर यूज करते हैं। एक होता है हमारा प्रेशर साइकिल, प्रेशर साइक्लिक। एक इसके अलार्मिंग के बारे में बहुत क्वेश्चंस होते हैं, वो भी मैं डिस्कस करूंगी आपके साथ। प्रेशर साइक्लिक के में क्या होगा? इट इज यूज्ड इन बोथ, दोनों में यूज किया जाएगा, अडल्ट के अंदर भी यूज किया जाएगा और चिल्ड्रंस के अंदर भी यूज किया जाएगा। ठीक है, तो ये थे हमारे टाइप्स के बाद डिस्कस करेंगे हम वेंटिलेटर के कौन कौन से अलार्म्स होते हैं। 2 टाइप के हमारे वेंटिलेटर के अलार्म्स होते हैं। इनको रब कर लेते हैं, अच्छे से लिखेंगे वो हम। काफी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कैसे पता चलेगा हमें हाई प्रेशर अलार्म है, लो प्रेशर अलार्म है, कैसे वो पर्सन की कंडीशंस को इंडिकेट करेंगे। ठीक है, वो आज हम आपके साथ डिस्कस करूंगी। वेंटिलेटर्स अलार्म। ठीक है, जो वेंटिलेटर के अंदर अलार्म होती है वो हमारी 2 टाइप की होती हैं। एक होती है हमारी हाई प्रेशर अलार्म। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे हाई प्रेशर अलार्म। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे हाई प्रेशर अलार्म के बारे में। जो हाई प्रेशर अलार्म होता है, अगर पर्सन्स की अंदर सिक्रीशंस है वो ज्यादा हो जाए, इंक्रीज सिक्रीशन, पर्सन के अंदर सिक्रीशंस है वो ज्यादा हो रहे हैं, उस टाइम पे वेंटिलेटर एक अलार्म देगा जिसको हम बोलते हैं हाई प्रेशर अलार्म। कैसे पता चलेगा हाई प्रेशर? क्योंकि पर्सन के सिक्रीशंस ज्यादा हो रहे हैं, या हम क्या बोल सकते हैं, फाइट। अगर पेशेंट है वो किसी के साथ फाइट कर रहा है, फाइटनिंग ऑफ पेशेंट किसी के साथ फाइट कर रहा है, वो नियर बाय डेथ के है, तो उस टाइम पे भी हाई जो प्रेशर अलार्म होती है। अगर पर्सन ने ईटी ट्यूब को बाइट कर लिया है, एंडोट्रैकियल ट्यूब लगा रखी थी हमने, उसको बाइट कर लिया है, ठीक है, पर्सन ने ईटी ट्यूब को बाइट कर लिया है, उन कंडीशन में भी हम क्या लगाते हैं? पर्सन की जो अलार्मिंग सिस्टम बजता है वो होता है हाई प्रेशर। देन हम डिस्कस करेंगे लो प्रेशर अलार्म। ठीक है, लो प्रेशर अलार्म
हम डिस्कस करेंगे लो प्रेशर अलार्म है वो कब बजती है, जब पर्सन्स क्या होता है, नियर बाय डेथ होता है। ठीक है, पर्सन्स है बिल्कुल डेथ के नजदीक है या पर्सन्स की डेथ ही हो चुकी है, उस कंडीशंस में नियर बाय डेथ नहीं बोलते, पर्सन्स की क्या हो चुकी है, डेथ हो चुकी है। डेथ की कंडीशंस में जो प्रेशर बचेगा वो क्या होता है, लो प्रेशर अलार्म बजता है। अगर पर्सन्स को मान लो डिसकनेक्शंस ऑफ द वेंटिलेशन ट्यूब, डिसकनेक्शंस ऑफ द वेंटिलेशन ट्यूब, वेंटिलेशन ट्यूब है वो डिस्कनेक्ट हो चुकी है, उस टाइम पे एक अलार्मिंग सिस्टम बजेगा जिसको हम बोलते हैं लो प्रेशर अलार्मिंग सिस्टम। ठीक है, अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊंगी मैं आपको वेंटिलेटर से रिलेटेड कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं अगर अलार्मिंग सिस्टम बज रहा है उस टाइम पे। सबसे पहले हमें किसे देखना चाहिए, पेशेंट्स को देख के अलार्मिंग सिस्टम को चेक करें, मशीन्स को चेक करें, हमें क्या चेक करना चाहिए। ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को डिस्कस करूंगी वेंटिलेटर के बारे में आपसे। इम्पोर्टेंट, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में डिस्कस करूंगी। व्हेन वेंटिलेटर अलार्म, व्हेन वेंटिलेटर, अगर वेंटिलेटर है वो अलार्म कर रहा है, देन फर्स्ट नर्सिंग एक्शन, द वेंटिलेटर इज अलार्म, फर्स्ट नर्सिंग एक्शन। तो सबसे पहला जो हमारा नर्सिंग एक्शन होगा, असेस द पेशेंट, सबसे पहले हम पेशेंट को असेस करेंगे, देन असेस द वेंटिलेटर, उसके बाद हम वेंटिलेटर को असेस करेंगे। सबसे पहले हमने पेशेंट को असेस करना है, पेशेंट को देखना है। अगर मान लो द वेंटिलेटर ट्यूबिंग शुड बी चेंज, ठीक है, वेंटिलेटर ट्यूबिंग है वो हर 72 घंटे के अंदर हमें चेंज करनी चाहिए। वेंटिलेटर ट्यूबिंग is change every 72 hours, हर 72 घंटे के अंदर जो वेंटिलेटर ट्यूबिंग है वो हमें क्या करनी चाहिए, चेंज करनी चाहिए। वेंटिलेटर क्या बोल सकते, वेंटिलेटर ह्यूमिडिफायर शुड बी चेंज एवरी 24 आवर्स। जो वेंटिलेटर है, वेंटिलेटर के अंदर ह्यूमिडिफाइंग सिस्टम होता है, ह्यूमिडिफायर को हमें हर 24 घंटे में चेंज करना है। वेंटिलेटर change every 24 आवर्स। बहुत बार प्रैक्टिकल्स में पूछा जाता है वेंटिलेटर ट्यूबिंग को कितने घंटों में चेंज करेंगे, ह्यूमिडिफायर ट्यूबिंग को कितनी देर में चेंज करेंगे। जब मान लो अलार्मिंग सिस्टम नहीं बज रहा तो सबसे पहले आप किसको जाके देखोगे, ये नहीं है कि वेंटिलेशन मशीन को जाके चेक करने लगे, सबसे पहले हमें पेशेंट्स को चेक करना है, देन हम चेक करेंगे वेंटिलेशन मशीन्स को। तो ये था हमारा वेंटिलेशन के बारे में छोटा सा डिस्कशन कि वेंटिलेशन है वो कितने टाइप का होता है, हमारा क्या क्या कौन कौन से अलार्मिंग सिस्टम्स होते हैं। एंड थैंक यू सो मच स्टूडेंट्स। अगर वेंटिलेटर से रिलेटेड कोई भी अगर आपको डिटेल में वीडियो चाहिए है, कौन कौन से प्रेशर्स यूज करते हैं इसमें, तो वो भी आपको मिल जाएगी, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो। बट हमारे एग्जाम में इतना नहीं पूछा जाता है, कॉम्पिटिशन्स में भी सिर्फ ये लिमिटेड क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, कि अलार्मिंग सिस्टम कौन कौन से अलार्म सिस्टम होते हैं, चिल्ड्रंस के अंदर कौन सा वेंटिलेशन यूज करेंगे, अडल्ट्स के अंदर कौन सा वेंटिलेशन यूज करेंगे। एंड थैंक यू सो मच स्टूडेंट्स।